रेल मंत्रालय के निर्देशन पर कोविड-19 के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए डिवीजन द्वारा करीब 120 आइसोलेशन वार्ड बनाए गए थे, जो रतलाम, इंदौर और उज्जैन में थे। इसके साथ 75% कोचेस को आइसोलेशन वार्ड के कोचेस में कन्वर्ट किया गया। रेलवे पीआरओ जितेंद्र कुमार जयंत जी ने बताया कि कोचेस और वार्ड बनाने का मुख्य उद्देश्य यह है कि जब भी इन कोचेस और वार्ड का उपयोग लगे तब वे इसे उपयोग में ले सकते हैं। हमने स्टेट गवर्नमेंट को पत्र द्वारा भी सूचित किया था। पिछले वर्ष काफ़ी समय तक रेलों का संचालन बंद था, इसलिए ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन जैसे ही रेलों का संचालन शुरू हुआ तो हमने फिर से नॉर्मल कोचेस में कन्वर्ट किया। आपको बता दें कि रेल मंत्रालय द्वारा अगर आदेश आता है तो नॉर्मल कोचेस को फिर से आइसोलेशन कोचेस में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। देखिए, जैसे कोविड-19 का प्रकोप इंडिया में हुआ था और बहुत बुरी तरह से फैल रहा था, तो उसके तहत रेल मंत्रालय के निर्देशन पे हमारे डिवीज़न ने करीब 120 आइसोलेशन वार्ड बनाए थे और जो रतलाम, इंदौर और उज्जैन में स्थित थे। इसके साथ में हम लोगों ने 75 कोचेस जो थे उनको हम लोगों ने आइसोलेशन वार्ड कोच में कन्वर्ट किया था। और हमारा मेन मकसद था कि सभी जो कोचेस हैं या वार्ड हैं, हम लोगों ने बनाने के बाद में स्टेट गवर्नमेंट को पत्र लिख दिया था कि आपको जब भी ज़रूरत हो उसको ले सकते हैं, लेकिन उस टाइम उनकी ज़रूरत नहीं पड़ी थी तो और वो हमारे स्टेशन में ही खड़े रहे। चूँकि रेलों का संचालन उस टाइम बंद था तो हम लोगों ने वो कोच को यूज़ किया था, लेकिन जैसे ही रेलों का संचालन शुरू हुआ है तो कोचों को हमने फिर से नॉर्मल कोच में कन्वर्ट किया है और आने वाले टाइम में अगर ज़रूरत पड़ेगी तो रेल प्रशासन फिर से उसको तैयार करने के अगर निर्देश मिलते हैं रेल मंत्रालय के।